Very, very warm good evening, my lovely kids. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedanta Biotronic, I welcome you all to today's 11 Botany Biological Classification with the Menti Quiz, NCRT marking. A very, very warm good evening to all my lovely kids. How are you doing, everyone? Good evening, good evening, good evening. Kaise hai aap log sab ekdam badhiya, padhai shadhai badhiya chal rahi hai, badhiya hi rehna chahiye. Good guys, really nice. चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास. वी फिनिश दिस टॉपिक एंड वी गो टू द मेंटी क्विज. और कल आप लोगों के लिए कंप्लीट बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का बहुत ऑसम मेंटी क्विज आ रहा है. राइट किड्स, तो कल हम करेंगे हैंडमेड नोट्स, स्पेशली वानी मैम की हैंड राइटिंग में आपको बैकग्राउंड में नजर आ रहा होगा. सो विद मी, अलॉन्ग विद मी इन माई हैंड राइटिंग, the notes made by me for all of you on the screen sharp at 10 a.m. we're going to be doing the topic which is called as linkage. Right everybody? Buddy, absolutely nice. And kal hum karne wale hain aur aaj sham ko hum karne wale greenhouse effect and global warming. Aaj sham ko 9 baje aur kal we will move on to another topic. Kal hum biological classification ka quiz. This is what we are going to be doing tomorrow at 5 o'clock. And kal hume definitely apne board exams ke baare mein koi information milne aani chahiye. Because the education minister is coming live tomorrow. CBSE boards 2021 ki baat karne. So education minister is interacting with all the students, with the teachers from his Twitter handle tomorrow in the evening at 4 p.m. Right? So ye kal hone wala hai tomorrow in the evening at 4 p.m. Right guys? Good evening everyone. कैसे हैं मेरे बच्चे? बढ़िया एकदम. चलो आगे बढ़ते हैं. और कल हम ये करने वाले गाइस, टुमारो वी आर गोइंग टू डू इकोसिस्टम का स्ट्रक्चर एंड फंक्शन इन वन शॉट का मेंटी मैराथन. ओके चले फिर आगे, बड़े आगे. यस गाइस चलो. ओके लेट्स गेट गोइंग. और इसके क्लास के बाद मेंटी आ रहा है, सो डोंट यू मिस द मेंटी आफ्टर द क्लास. अमार, योगिनी, खुशी, एवरीबॉडी सेज यस मैम, बढ़ चलिए आगे. तो क्लास के जस्ट बाद जैसे ही क्लास खत्म होगी, आई विल कम डाउन टू द मेंटी. And guys, there are two places where you can get in touch with me. You can contact me. One of them is our official Telegram handle. This one, Biotronic for Neat Telegram. And the other one is your official Instagram handle, which is Vani_Vedantu. So Vani_Vedantu is our official username hai Instagram ke liye. Or Biotronic for Neat, jo hai wo official Instagram ke ilawa, it is our official Telegram. Right everybody, chale done. So koi bhi problem hai, kuch bhi hai, make sure you get in touch with us on this platform. Aapki wo sari problem ko hum handle kar lenge. Like kar lijiye, subscribe kar lijiye, share kar lijiye. Come on everybody, make sure you open your hearts, and this is your channel. And the moment you come, you like the lecture, you subscribe, you share, so that you become a part of this big channel. Biotronic for Neat, hamara jo official Telegram hai, usme discussions, polls, updates, reminders to know no gangsters ko uthana, jagana, bolna ki class hai, questions dena, assignments, updates, ye sare kaam ho rahe. Aaj ke winner ko bhi t-shirt milegi. Okay? कल अनिसुर को दी थी, आज के विनर को भी टी शर्ट मिलेगी. चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड विद आवर क्लास. एंड गाइस मेक श्योर दैट यू आर बिकमिंग अ पार्ट ऑफ वी बायोट्रॉनिक, ताकि आप हमारे सारे टॉपर्स के साथ अपनी फोटोग्राफ्स यहां डाल सके. बिकॉज दीज आर द टॉपर्स, दीज आर द पीपल हु बिकम लाइक लेजेंड्स इन वेदांतु. एंड आप सबको भी इनके साथ, यू गॉट टू बी राइट हियर. इस चैप्टर की वेटेज इज अराउंड 4%. Average number of questions which come from this topic is 2. और आज हमें specially fungus करना है. The fungus topic we have to do. तो मैं फटाफट से class को शुरू करती हूँ और end में मैं आपको mentee कराने वाली हूँ. That will we will do towards the end of the lecture. Okay? चलिए. So let's get started. कल हमने Monera, Protista सब कुछ discuss किया है. आज हमें discuss करना है fungus. So let's get started. Can you open your NCRTs with me? Every single one. Mycota. Yaad kijiye, kal maine aapko slime molds bhi karaya hai. Kal maine aapko Trypanosoma gambionis bhi karwaya tha. Yaad aa raha hai? Yes, Yuvika ji, mujhe aapka address mil chuka hai. Aapko aapki t-shirt bahut jaldi mil jayegi. Okay, to ab hum shuru karte hain kingdom fungus. Okay. Gordon Lucas red tide karwaya tha. Yes, mere bachcho ko sab yaad hai vaise. सब कुछ याद करके बैठे हैं, है ना. चलो तो अब हम ये वाला किंगडम फंगस, ये वाला पेज खोल लीजिए प्लीज. आई वांट यू टू ओपन दिस पेज ऑन योर एनसीईआरटीज एंड लेट अस नाउ
मूव अहेड, आगे बढ़ते हैं और ये वाला सारा टॉपिक हम अपने आप फटाफट से खत्म कर लेते हैं. बढ़िया, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया. चलिए, सो नाउ गाइस, द फंगस कॉन्स्टिट्यूट अ यूनिक किंगडम ऑफ हेटेरोट्रोफिक. ना ऑटोट्रोफिक है, दे आर हेटेरोट्रोफिक, दे आर डिपेंडेंट ऑन समबडी एल्स. नंबर वन, यू शुड नो दे आर सैप्रोफाइटिक, डेड डिगिंग ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं, दे आर सैप्रोट्रोफिक. दे शो ग्रेट डाइवर्सिटी इन मॉर्फोलॉजी, अलग अलग तरह के दिखाई देते हैं, एज वेल एज हैबिटेट. इनके हैबिटेट्स भी अलग अलग तरह के. आज इसको समझ लो, कल सिर्फ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का टेस्ट ले रही हूं मैं, टुमारो वी विल हैव अ टेस्ट ऑफ जस्ट बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. कूल? बोल दो यस मैम, सुपर कूल, राइट? कभी अच्छा, आप लोगों ने घर में अचार बनाया, पिकल बनाए, ब्रेड बनाई है, तो आपने देखा ब्रेड के कोनों में वो ब्लैक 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 डॉट्स, राइजोपस टोलोनिफर, राइट? तो ये जो है ब्रेड पे कई बार फंगस लग जाती है. और योर ऑरेंज रॉट्स, ऑरेंज पे तो बड़ा कॉमन है, पेनिसिलम ही लगता है ऑरेंज पे, वो ग्रीन कलर की फंगस लग जाती है. कितने लोगों ने देखा है ऑरेंज कीनू, उसको माल्टा कहते हैं, राइट? मौसमी, उस पे ग्रीन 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 डॉट्स बन जाते हैं, मोल्ड्स, राइट? द कॉमन मशरूम यू ईट, दैट्स आल्सो अ फंगस. टोडस्टूल, जो एलिस इन वंडरलैंड पे हम देखते हैं, दिस रेड कलर्ड विद व्हाइट बाउंड्री टोडस्टूल, जिसपे येलो कलर के डॉट्स होते हैं, राइट? टोडस्टूल्स आर आल्सो फंगस. व्हाइट स्पॉट्स विच आर सीन ऑन मस्टर्ड लीव, सरसों के पत्तों के ऊपर व्हाइट स्पॉट्स हो जाते हैं, आर ड्यू टू द पैरासाइटिक fungus. Some unicellular fungus, example yeast, saccharomyces, are used to make bread, baker's yeast, beer, brewer's yeast. Baking and brewing mein kaam hoti hai, produces carbon dioxide, right Himanshi? Himanshi, you have to be first in the test to get a t-shirt, first in the test today. Other fungus which cause disease in plants and animals are wheat rust causing Fusenia graminis. Very, very important. Wheat में rust disease बड़ी important है. Wheat की rust disease is caused by the fungus जिसका नाम है Fusenia graminis. It is an MCQ question. और कल 5 बजे test होगा. पहले 3 winners को I will provide the t-shirt. Right everybody? Done? ठीक है, आ जाओ. So Fusenia. Some are the source of antibiotics. Example Penicillium notatum. Fungus are cosmopolitan. They are found everywhere. They occur in air, water, in soil, and on animals and plants. They prefer to grow in warm and humid places. They don't grow in cold areas. They need warm and humid. Minimum temperature chahiye inko. Have you ever wondered why do we keep fridge in the refrigerator? Because funguses do not grow in cold areas. Extreme cold mein fungus nahi lagti hai. Wheat pe jo rust hai usko Fusenia graminis kehte hain. Yes, it is to prevent the food from growing bad because of bacterial or fungal. Low temperatures, bacteria and fungi do not grow. Theek hai? Cool? Everybody, aage badhe. Have you marked whatever I've been asking you to mark? Everyone with me. Yes, ma'am, marking kar li mere bachcho ne. Chalo phir. Isi ke saath, let us now move ahead. Okay? Chaliye. आगे बढ़ा जाए बच्चों. मार्किंग हो गई आपकी, विद द एक्सेप्शन ऑफ ईस्ट व्हिच आर यूनिसेलुलर. ईस्ट जो बडिंग करती है, ईस्ट यूनिसेलुलर है और ईस्ट जो है वो बडिंग करती है. ईस्ट यूनिसेलुलर है एंड बडिंग करती है. फंगसेस आर फिलामेंटस, राइट? फंगस इस शेप से ग्रो करती है, फिलामेंट्स बनाती है, ऐसे ऐसे ऐसे. देयर बॉडीज कंसिस्ट ऑफ लॉन्ग स्लेंडर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, पतले लंबे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एमसीक्यू कॉल्ड हाइफे. वेरी इंपॉर्टेंट, ये पतले लंबे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो ग्रो कर रहे हैं, इनका नाम होता है हाइफे. द नेटवर्क ऑफ हाइफे इज नोन एज माइसीलियम. वेरी इंपॉर्टेंट, सिंगुलर हाइफे कहलाएगा, उसका नेटवर्क माइसीलियम कहलाएगा. ठीक है, हाइफे एंड माइसीलियम. सम हाइफे आर कंटिन्यूस ट्यूब्स फिल्ड विद मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म. हाइफे ऐसी एक ट्यूब बना सकता है और हो सकता है जो इसका साइटोप्लाज्म हो उसमें बहुत सारे न्यूक्लियस हो. इफ इट इज अ मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म, और अगर इसके अंदर खूब सारे न्यूक्लियस हैं, तो इसका नाम होता है सीनोसाइटिक. क्या नाम होता है चुन्नू मुन्नू? व्हाट इज द नेम दैट वी गिव टू इट? सीनोसाइटिक. हाइफे सिंगुलर है, जब बहुत सारे हाइफे जुड़ेंगे उसको माइसीलियम कहेंगे, और जब इसके पास बहुत सारे न्यूक्लियाई होंगे, क्योंकि सेप्टम वॉल्स नहीं है, और अगर आप इन सब में एक एक न्यूक्लियस है मान लो, और आप इनकी वॉल्स हटा दो, तो अगर आपने इनके बीच की वॉल्स हटा दी, इट अपियर्स एज मल्टी न्यूक्लियर, विच इज रेफर टू एज
सीनोसाइटिक, सीनोसाइटिक मल्टीन्यूक्लिएटेड, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म्स, तीन टर्म्स है एग्जाम में पक्का आएंगी. फर्स्ट टर्म हाइफे सिंगुलर, जो बहुत सारे हाइफे मिलेंगे बन गया माइसीलियम. एंड अगर माइसीलियम के बीच के सेप्टे हटा दिए, ये सेप्टे आपने हटा दिए, इट बिकम्स मल्टीन्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर कॉल्ड द सीनोसाइटिक हाइफे. द वॉल्स ऑफ द फंगस आर कंपोज ऑफ काइटिन. वन मोर एमसीक्यू, प्योर एनसीईआरटी से क्वेश्चन आते हैं आपकी नजरों के सामने, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ एनसीईआरटी से क्वेश्चन आएंगे. एंड पॉलीसेक्राइड्स, ज्यादातर फंगस हेटेरोट्रोफिक होती है एंड एब्जॉर्ब सॉल्युबल ऑर्गेनिक मैटर फ्रॉम डेड सबस्ट्रेट्स. राइट, ज्यादातर एब्जॉर्ब करती हैं, बाहर डेड सबस्ट्रेट से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करेंगी. दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड अ सैप्रोफाइट्स. दे यूजुअली दे ईट डेड डीकंपोजिंग मटीरियल. दोज दैट depend on living plants and animals or refer to as parasites. They can also live as symbionts. That means they can live together in a symbiotic relationship in association with algae as lichens. So algae and fungus, lichens. And when they live in the roots of higher plants, it is referred to as mycorrhiza. Myco is fungus because the study of myco is called mycology. Rhiza is. Right everybody, chitin is present in the cell wall. So, agar ye algae aur fungus ke beech mein relation hai, isko kahenge lichen. Remember this, is point mein, yeast unicellular, very important, hyphae very important, mycelium very important. Agar multinucleated hai, isko sinocytic kahenge, chitin ke cell wall mein hoga, saprophytes honge. Agar ye symbiotically algae ke saath reh rahe, to isko lichens kahenge. Agar ye symbiotically roots of higher plants, for example, pinus, में रह रहे हैं, तो इसको माइकोराइजा कहेंगे. एनी डाउट्स आस्क मी नाउ, एनी डाउट्स यू हैव टू आस्क मी नाउ. बाय द वे, अगले जो कल के टेस्ट का विनर होगा उसको कोरियर में ये भी मिलेगा, क्रिसमस स्पेशल गिफ्ट, दैट्स अ रेनडियर. यस एवरीबडी, तो जो कल के टेस्ट का विनर होगा दे विल ऑल्सो गेट अ रेनडियर फ्रॉम माई साइड. इट्स अ क्रिसमस स्पेशल गिफ्ट. पर आपको इसके लिए टॉप करना पड़ेगा टेस्ट, ऐसे नहीं मिलेगा, सिर्फ विनर्स को रेनडियर मिलेगा. यस एवरीबॉडी, चलिए. सो रिप्रोडक्शन इन फंगस कैन टेक प्लेस बाय वेजिटेटिव मींस, फ्रैगमेंटेशन, टूट जाएगी फंगस, दैट्स कॉल्ड एज फ्रैगमेंटेशन. फिशन, बडिंग जैसे ईस्ट करती है. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बाय स्पोर फॉर्मेशन, पढ़ना पड़ेगा, पढ़ोगे तो मिलेगा. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बाय स्पोर फॉर्मेशन. स्पोर्स बनते हैं कॉनिडिया. कॉनिडिया कैसा स्पोर होता है बेटा? कॉनिडिया एक एक्सोस्पोर होता है जो बाहर के सरफेस पे बना है. तो कॉनिडिया एक एक्सोस्पोर है, ऐसे बाहर की सरफेस पे बनता है कॉनिडिया, जो पेनिसिलम नोटेटम में बनता है. स्पोरांजियोस्पोर एक एंडोस्पोर है. अगर स्पोर्स अंदर बनते हैं तो दैट आर रेफर टू एज स्पोरांजियोस्पोर, जिनको एंडोस्पोर्स कहते हैं. तो ये आपके एक्सोस्पोर्स है और ये आपके एंडोस्पोर्स हैं. सो यू डू हैव एक्सोस्पोर्स एंड यू डू हैव एंडोस्पोर्स. अगर स्पोर्स के पास फ्लैजेला लगा है जिसकी वजह से वो मोटाइल है, वी कॉल देम ज़ूस्पोर्स. एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बाय ऑल थ्री ऑफ देम आर एसेक्सुअल स्पोर्स, राइट? सो योर कॉनिडिया, योर स्पोरांजिया एंड योर ज़ूस्पोर्स आर योर एसेक्सुअल स्पोर्स. Am I understood here, my dear children? Am I clear, everyone here? So this is something which is very important. I want you to pay a lot of attention towards this thing. And you do have sexual spores. Your sexual spores are your oospores, ascus, jo sac mein banenge, and basidium, which is your club fungus. I'm going to be naming it. Sexual, asexual spores are very important. Inke naam MCQs mein aate hain. Correct? Done. The various spores are produced in distinct structures. Jitne bhi spores hain, wo aisa ek distinct structure banta hai. Iske andar spores hote hain. Is distinct structure ko hum fruiting body kehte hain. Fruiting body. Ho sakta hai spores agar bahar ki surface pe, unke bahar koi membrane na ho, we call them exospores. Spores andar ki taraf ho, we call them endospores. Ab sexual cycle ke teen parts hai. Sabse pehle protoplasm, protoplasm se fuse karegi. Do alag alag मोटाइल और नॉन मोटाइल गैमीट्स का प्रोटोप्लाज्म फ्यूज करेगा. जब प्रोटोप्लाज्म फ्यूज करेगा उसको हम प्लाज्मोगैमी कहेंगे. तो ये एक
ये दूसरा इसका साइटोप्लाज्म फ्यूज कर गया. साइटोप्लाज्म फ्यूज करने के बाद दोनों न्यूक्लियाई फ्यूज करेंगे. जब दोनों न्यूक्लियाई फ्यूज करेंगे हम उसको कैरियोगैमी कहेंगे और फिर हमारे पास बन जाएगा टू एनजाइगोट. और टू एनजाइगोट करेगा मियोसिस और मियोसिस करने के बाद हमारे पास हैप्लॉइड स्पोर्स बन जाएंगे. सो सबसे पहले साइटोप्लाज्म फ्यूज करेगा प्लाज्मोगैमी. After that, the nuclei will fuse, which is called as karyogamy. And third important point is that the zygote will undergo meiosis. Now, when I told you that there are two nuclei and they're going to fuse, that's called a dikaryote stage, the dikaryophase. Let's look at that. Let's do that. And then we move ahead. And then we finally move ahead and we move on to our super amazing types of funguses. So let's do that, guys. When a fungus reproduces sexually, two haploid hyphae, two alag-alag hyphae, ek ye hai, और एक ये है. जो अलग अलग हाइफे हैं, जो कंपैटिबल हाइफे हैं, जो अलग अलग कंपैटिबल हाइफे हैं, वो आसपास आते हैं. कंपैटिबल मेटिंग टाइप्स कम टुगेदर एंड फ्यूज. द फ्यूजन ऑफ टू हैप्लोइड सेल इमीडिएटली रिजल्ट्स इन डिप्लॉइड सेल. जैसे कई बार क्या होगा, एन और एन जैसे ही जुड़ेंगे टू एन बन जाएगा. कई बार यहां से एक आया ऐसे क्लैंप कनेक्शन टाइप, आपने देखा भी होगा ऐसे. कई बार वो इमीडिएटली जुड़ जाएंगे इमीडिएटली और बन जाएगा 2N. बट कई बार एस्कोमाइसिटीज और बैसिडियोमाइसिटीज में वेरी इंपॉर्टेंट. एस्को और बैसिडियो में वो जुड़ेंगे तो सही, बट इनके अंदर N प्लस N अलग अलग रहेगा. Right? Such a condition, it will be N plus N अलग रहेगा. It's called the dikaryon और इस phase को कहते हैं dikaryophase. It does not get fused. अभी तक fuse नहीं हुआ है, ठीक है? Later the parental nuclei fuse. इसके बाद थोड़ी देर बाद वो fuse होकर 2N बनेंगे और later on fruiting body बनेगी. Fruiting body में meiosis होगा और meiosis से spores जो हैं वो N release होंगे. So there are two types of fusions. कई बार वो immediately fuse हो जाते हैं, but ascus और basidiomycetes में वो immediately fuse नहीं होते हैं. और ascus और basidiomycetes में dikaryon या dikaryophase होता है. Morphology of the mycelium, mode of spore formation and fruiting body form the basis of the division of the kingdom in various classes. कैसे divide किया मैंने fungus को? The morphology mycelium कैसा है? स्पोर कैसे हैं और फ्रूटिंग बॉडी कैसी है? क्या फ्रूटिंग बॉडी सैक शेप की है? क्या फ्रूटिंग बॉडी क्लब शेप की है? अगर फ्रूटिंग बॉडी क्लब शेप की है बैसिडियम, अगर फ्रूटिंग बॉडी सैक शेप की है एस्कस. योगिनी आप एक बार अपनी स्क्रीन चेक कर लो, बिल्कुल भी स्क्रीन जो है वो ब्लर नहीं है. या तो चश्मा पहन लो या स्क्रीन चेक कर लो, ठीक है? अब मैं अलग अलग टाइप के फंगसेस पर आ जाते हैं. डन, चले. सहीना जी, सहेली जी, मधु जी, स्माइली जी, मेरे बच्चों, चलते हैं आगे. राइट एवरीबडी, चलिए लेट्स नाउ मूव अहेड टू फाइकोमाइसिटीज. जो फाइकोमाइसिटीज होते हैं ना, वो हमारे एक्वेटिक हैबिटेट में पाए जाते हैं, सड़ी गली लकड़ी पे पाए जाते हैं, मॉइस्ट और डैम्प प्लेसेस पे पाए जाते हैं. इनके माइसिलियम में सेप्टे नहीं होते. नो तो सेप्टे नहीं होने की वजह से सारे न्यूक्लियस लगता है एक ही जगह है, एक ही के अंदर है सारे न्यूक्लियस. इसीलिए सिनोसाइटिक अपीयर होता है. बिकॉज देयर आर नो सेप्टे, इट अपीयर्स एज सिनोसाइटिक. राइट? तो अगर सेप्टे होते फिर तो ऐसा दिखाई देता ना, एक सेप्टे देखो, अलग अलग न्यूक्लियस, पर सेप्टे तो है नहीं. सो इट अपीयर्स एज सिनोसाइटिक. क्लियर है? Is that clear? Spores के बाहर हमेशा फ्रूटिंग बॉडी जब भी इनकी बनती है, स्पोर्स के बाहर एक कवर होता है, इसलिए स्पोर्स हमेशा अंदर की तरफ होते हैं. That's referred to as endogenously. Spores कहाँ हैं? Spores are on the inside. That is referred to as endogenously. Spores are on the inside. Zygospores form होते हैं जब भी दो gametes मिलते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर रही हूं. अगर दोनों gametes एक जैसा, isogamy. अगर दोनों gametes dissimilar but of the same type, it is referred to as anisogamy. और अगर egg dissimilar, but देखो, this is isogamy, this is anisogamy, same shape but different size, this is
ऊगामी, वेर दे आर ऑफ डिफरेंट शेप्स एंड डिफरेंट साइज. मैं दोबारा बताती हूँ, दिस इज आइसोगैमी, सेम शेप सेम साइज आइसोगैमी, दिस इज एन आइसो, शेप सेम है पर साइज अलग है, और दिस इज ऊगामी जहां मेल मोटाइल है और फीमेल इमोटाइल है. दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ गैमिट्स. बना दीजिए. यस मैम. वेन देयर आर द सेम शेप एंड सेम साइज आइसोगैमी, सेम शेप बट डिफरेंट साइज इज एन आइसोगैमी, एंड दिस इज रेफर टू एज ऊगामी. पूजा, नेहा, एवरीबडी, इज दैट क्लियर? Some common examples are mucor, rhizopus, the bread mold, rhizopus stoloni for albugo. Very important parasitic fungus of mustard. Very, very important MCQs. So is phycomycetes clear to all my lovely children? Is phycomycetes clear? Thanks, Vandana, for helping out, Yuvika. Thank you. This is phycomycetes. Let's come to ascus. Ascus looks like a sac. Thele ki tarah, bori ki tarah. The ascomycetes are unicellular. Example is Saccharomyces cerevisiae. Multicellular example, Penicillium notatum. Penicillium is an exospore. Spores bahar lage hain. Spores ke bahar koi bhi covering nahi hai. They are saprophytic decomposers. Parasitic. Ye fecal matter ke upar bhi paaye jaate hain. They are coprophilus growing on dung. They grow on dung. They are coprophilus. Right? Coprophilus. Dead decaying matter dung pe ugte. Mycelium jo hai inka branched hai. Septate hai. Isilie cenocytic nahi hai. Inka mycelium branching karega. Aur septate honge. Jo exospores hai. Bahar ki taraf lage huye. Exo. बाहर, there will be no covering on the outside. बेटा, इससे ज़्यादा fungus में ज़रूरत नहीं, और जो मैं करा रही हूँ ना, एकदम exam में आएगा. Let me do that. And guys, अभी menti पे आने वाली हूँ मैं 5 minutes में. 5 minutes के अंदर menti शुरू होने वाला है. Done everybody. Motile के पास flagella होगा, immotile के पास flagella नहीं होगा. This is very important. Yo, चुन्नू मुन्नूस, बोल दो yes ma'am. बात तो आप सही कर रहे हो. मजा आने वाला है मेरे बच्चों को. Yes, चलो फिर. Now. Sexual spores are called as ascospores. ये endogenously होते हैं कई बार. जो sexual spores हैं, conidia आपका बाहर को लगा होता है, तो conidia आपका exospores है. पर जो sexual spores हैं, वो endo होते हैं, क्योंकि वो एक sac के अंदर होते हैं. उस sac को हम singular ascus और plural asci कहते हैं. इनकी फ्रूटिंग बॉडी को हम एस्कोकार्प कहते हैं. एग्जाम्पल्स होते हैं एस्परजिलस नाइगर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लाविसेप्स परप्यूरा जिससे एर्गोटामिन मिलता है, न्यूरोस्पोरा क्रैसा जो हमने आज सुबह मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में पढ़ा था, विच इज वंडर ऑफ द जेनेटिक किंगडम. Neurospora is used extensively in biochemical and genetic work. इसलिए इसको wonder of the genetic kingdom कहते हैं. Many members like morels and truffles, जिनको हम गुच्छी का कहते हैं, morels and truffles are delicacies, edible fungus हैं. Edible morels, truffles, very very important. Mark कर लिया मेरे बच्चों ने? East is ascomycetes, common name is sac fungi. Mark कर लिया सारे बच्चों ने अपनी NCERT में? यो मैम, यस मैम. चलो फिर आगे बढ़ते हैं. बैसिडियोमाइसिटीज, बैसिडियम, क्लब फंगस, मशरूम्स. ब्रैकेट, आपने कभी पेड़ देखे? पेड़ के आसपास देखो ऐसे ऐसे लगे होते हैं, दैट इज अ ब्राउन कलर की ब्रैकेट फंगस. पफ बॉल्स, वुफ करके फटते हैं, वेरी टॉक्सिक और धुआं सा निकलता है. पफ बॉल्स, मशरूम्स, ब्रैकेट फंगस, पफ बॉल्स, सॉइल्स, लॉग होता है पेड़ों के तने पे, ट्री स्टम्प्स. They grow as parasites. Example is rust and smut. What is the example? Rust and smut. The asexual spores are generally not found, but vegetative reproduction by fragmentation. Tukde ho jayenge. Fragmentation. Amanita, agaricus, rusts, smuts, puffballs, bracket fungus, mushrooms. You're right. Fusion of दो वेजिटेटिव या सोमैटिक सेल जुड़ जाते हैं ना, इनमें सेक्स ऑर्गन्स नहीं होते, तो दो वेजिटेटिव या सोमैटिक सेल जुड़ जाएंगे, इट विल ऑटोमेटिकली बिकम 2N. प्लाज्मोगैमी इज द मिक्सचर ऑफ द साइटोप्लाज्म व्हिच विल फर्दर लीड टू कैरियोगैमी व्हिच इज द यूनियन ऑफ द न्यूक्लियस.
राइट right? तो सबसे पहले इनका डाइकैरियोटिक स्ट्रक्चर बन जाएगा n प्लस n जब दो मिलेंगे, और डाइकैरियोटिक स्ट्रक्चर के बाद फाइनली एक क्लब शेप स्ट्रक्चर बन जाएगा बैसिडियम, बैसिडियम। और फाइनली ये जो आपका बैसिडियम है, जो 2n है आपका बैसिडियम, ये बैसिडियम करेगा जाकर मियोसिस, और मियोसिस होने के बाद, क्योंकि ये 2n है, मियोसिस के बाद ये बनाएगा आपके लिए स्पोर्स, और स्पोर्स कहलाएंगे आपके एंड। करेक्ट? तो डन एवरीबॉडी। बैसिडिया जो है वो फ्रूटिंग बॉडी में लगे, ऐसे एक फ्रूटिंग बॉडी होगी, फ्रूटिंग बॉडी को कहेंगे बैसिडियोकार। अंडरस्टूड? कॉमन नाम्स क्या है इनके, बड़ा इंपॉर्टेंट क्या है? यस, पूजा ने बना दिया है एगेरिकस मशरूम, स्मट, स्मट वेरी इंपॉर्टेंट डिजीज, क्रॉप्स में लगती है, यूस्टिलैगो, प्यूसिनिया ग्रामिनस, रस्ट फंगस, प्यूसिनिया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको पता है जब मैं पहले नीट के लिए बच्चों को पढ़ाती थी ना, तो प्यूसिनिया पे क्वेश्चंस आते थे, बहुत डिटेल में आते थे। ये देखो आपको, आई डोंट नो अभी दिख रहा है या नहीं, क्या पढ़ पा रहे हो? यहाँ प्यूसिनिया लिखा है, प्यूसिनिया ग्रामिनस, इसकी पूरी लाइफ साइकिल करानी पड़ती है, अकेया जेनेटा, प्यूसिनिया ग्रामिनस, यूस्टिलैगो। अब तो इतना नहीं आता, पर पहले ये एग्जाम्स में बहुत आता था, बड़ा आता था ये। सो प्यूसिनिया, अब सिर्फ नाम आता है, लाइफ साइकिल नहीं आती। यूस्टिलैगो, प्यूसिनिया, वेरी इंपॉर्टेंट। फंगाई, इम्परफेक्टाई, फंगस इम्परफेक्टाई, ड्यूटेरोमाइसिटीज, बिकॉज ओनली द एसेक्सुअल और वेजिटेटिव पार्ट, इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होती है, दैट इज व्हाई इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? जिस बच्चे ने आज का लीडरबोर्ड टॉप किया उसके लिए स्पेशल गिफ्ट, क्रिसमस गिफ्ट। Yes, आज के लीडरबोर्ड टॉप करने वाले को बहुत स्पेशल क्रिसमस गिफ्ट्स मिलने वाले हैं वानी मैम की तरफ से, राइट? देखते हैं कितने बच्चे आज का लीडरबोर्ड टॉप करते हैं, ठीक है? चले, yes, so you, it's known as imperfect fungi, imperfect है, very important from MCQ, because only the asexual or vegetative phases of these fungi are known. When the asexual forms of these fungi were discovered, they were moved into classes they rightly belonged. राइट तो इनमें क्या हुआ, जब सेक्सुअल फॉर्म्स लेटर ऑन डिस्कवर हुए, बट इनमें जनरली इम्परफेक्ट फंगाई मींस इट ओनली हैज एसेक्सुअल एंड वेजिटेटिव फेजेस। लेटर व्हेन द लिंकेजेस वर एस्टैब्लिश, इनको आइडेंटिफाई किया, एंड बाद में अगर किसी में सेक्सुअल फेज मिला उसको आइडेंटिफाई करके मूव्ड आउट ऑफ इम्परफेक्ट हाई, बिकॉज परफेक्ट स्टेज क्या है, बट इम्परफेक्ट टाइम में सेक्सुअल स्टेजेस नहीं होती। द ड्यूटेरोमाइसिटीज, इसलिए इम्परफेक्ट टाइम कहते हैं ना, सेक्सुअल स्टेज नहीं है। द ड्यूटेरोमाइसिटीज रिप्रोड्यूस ओनली बाय एसेक्सुअल स्पोर्स, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है? इनमें से कुछ मेंबर्स पैरासाइट भी होते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट डीकम्पोजर्स हैं, इसीलिए वापस मिनरल रिसाइकलिंग कर देते हैं, करेक्ट? इनके एग्जांपल्स कौन है, अल्टरनेरिया सोलेनेरिया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अल्टरनेरिया कोलियोट्राइकम ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा को तो आपने कम से कम 3 या 4-5 बार एमसीक्यूज में पढ़ा होगा, अल्टरनेरिया भी पढ़ा होगा, अल्टरनेरिया कोलियोट्राइकम ट्राइकोडर्मा आर योर ड्यूटेरोमाइसिटीज, दे हैव ओनली एसेक्सुअल स्टेज, दे डू नॉट हैव अ सेक्सुअल स्टेज। So, अब आपको क्वेश्चन अगर ऐसा आ गया, एनलिस्ट द वेरियस एल्गी एंड फंगाई दैट हैव कमर्शियल वैल्यूज इन मेडिसिन, फूड एंड केमिकल्स, अगर कभी आया, राइट? तो आप कैसे आंसर दोगे, मेडिसिन में क्या क्या है, फूड में क्या है, केमिकल में क्या है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, अच्छा क्वेश्चन है ये, प्लांट किंगडम के भी रिलेटेड क्वेश्चन है, क्योंकि प्लांट किंगडम में भी आ सकते हैं। पॉलीसाइफोनिया, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी, लैमिनेरिया, सोडियम फ्रॉम लैमिनेरिन सल्फेट कोअग्यूलेट करता है, राइट? अगर मैं और देखो, लैमिनेरिया, मैक्रोसिस्टिस, सर्गासम, फूड है, रेनडियर मॉस वगैरह भी फूड है, ब्राउन एल्गी फॉर्डर की तरह काम करता है, उल्वा, काउलर्पा, एंटीमोमोर्फा फूड, राइट? अब ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एल्जेनिक एसिड कोलॉइड है, कोलॉइड एल्जेनेट्स, अब बेसिकली आपने देखा पेट्री डिशेस जिसमें बैक्टीरिया को कल्चर किया जाता है, इस डिश का बेस, दोस राउंड पेट्री डिशेस जिसमें बैक्टीरिया को कल्चर किया जाता है उसमें एल्जिनेट्स डालते हैं। बेटा मेंटी इज कमिंग इन 2 मिनट्स, ओके, राइट? ऑइंटमेंट्स, टूथपेस्ट, क्रीम्स, कॉस्मेटिक्स, फंगसेस, एडिबल फंगस, राइट? सो ये सारे इनके यूजेस हैं।
थोड़ा सा किंगडम प्लांट ही कर लें। बेसिकली मैं किंगडम प्लांट ही स्टार्ट करने वाली हूँ फुल डिटेल में, वो भी एनसीईआरटी मार्किंग के साथ, एंड देन वी विल मूव ऑन टू एनिमल किंगडम। यस व्हाट्स इट, बट गाइस बिफोर आई मूव इट, आई वांट टू बी शोइंग यू समथिंग व्हिच आई रियली फील इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड आई ऑलवेज टेल यू, सी माई जॉब एज अ टीचर, माई जॉब एज as a part of we Biotronic, as a part of Vedantu, is to awaken that possibility in you. And the possibility is, you know what, mujhe itna pata hai ki some of you, because I talked to you so much on Instagram, on Telegram, some of you feel ki yaar 11th waste ho gayi, ab to bas khatam kahani. I know you are feeling like that. Aap mein se bahut bacche feel kar rahe ho, main kuch naam yahan likh kar aayi hu, but I don't want to take these names because I have been counseling you on Telegram, so many of you, aur mujhe ye pata hai ki aap mein se kafi log feel kar rahe ho, ma'am mera to 11th gaya, ma'am ma'am pehle pata hi nahi chala, ma'am lockdown mein stress the, how many of you are feeling, raise your hands, ma'am lockdown mein bahut stress feel ho raha tha, ma'am padhai acche se nahi hui, मैम मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत वीक रह गया है, स्पेशली शुरू में समझ नहीं आया मैम, अब लग रहा है अब स्ट्रेस बिल्डअप हो रहा है क्योंकि अब एक साल है और अब जैसे जैसे एग्जाम्स पास आ रहे हैं ना मैम स्ट्रेस फील हो रहा है। गाइस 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 छोड़ो, ऐसे बैठना छोड़ दो, आई एम देयर, वी आर देयर फॉर यू। एंड ये जो कुछ बच्चों से मैं बात कर रही हूँ ना, आई वॉन्ट टू टेल दिस टू एवरीबडी, वेन एवर यू टेल मी, आई रिसीव एटलीस्ट 220-230 मैसेजेस येस्टरडे, मैम स्ट्रेस लेवल्स आर इंक्रीजिंग, मैम पढ़ाई नहीं हो रही, यार लेट अस बिकम दिस, लेट अस बिकम लिमिटलेस, लेट अस, अगर मैं बोलूं यार इट्स पॉसिबल नाउ, हम पूरी 11th कर लेंगे, 12th हमारे पास है, एक साल प्लस हमारे पास है, अगर आप अभी भी चेंज हो जाओ तो 1 January आ रहा है, अनदर 15 days, लेट्स मेक अ सुपर ऑसम न्यू ईयर रेजोल्यूशन, लेट्स डू दिस, वी आर गोइंग टू बी अनस्टॉपेबल, नोबडी कैन स्टॉप this white coat from coming to you, nobody can stop this stethoscope from coming to you, nobody can stop this, is your reality, we will make you doctors, I promise you that. us na us mindset ko ab negativity chhod do, apni life mein sirf priorities theek kar do, apni define kar lo apni priority, aur ek ek karke wo jo paper hota hai na ki yaar mere se, aur pata hai tum log karte kya ho, sara din main ye nahi kar sakta, main are chhodo, leave it, main kar sakti hu, I can do it, that just tear that paper, write all your negativities on a paper, write all your problems on your paper jo aap se nahi ho raha, and just throw it out, and एक एक करके, you know how I start working, I'll tell you how I start working, I make lists, और एक एक करके उस पेज को मैं काटते चले जाती हूँ, see these are my to do list, ये आपके लिए नहीं है, एक एक करके देना है, these are my list, ये करना है, mind maps बनाती हूँ, list बनाती हूँ, और एक एक करके काटते चले जाओ यार उसको, just leave it, you can do this, we are there with you, and the beauty is, मतलब लिखो फिजिक्स नहीं कर रहे हो, कट इट, आज से फिजिक्स को दो और दो डेली, इट इज गोइंग टू बी डन एवरी सिंगल डे, आप डेडिकेट करो यार, अब तो बस टुडे ऑनवर्ड्स आई हैव टू डू दिस, ये करना है मुझे, एंड यू विल बी एबल टू डू इट, एंड वी हैव अ प्रोग्राम फॉर यू, आप क्यों टेंशन लेते हो, अगर आप मेरा कोई भी लेक्चर देखते हो, एनी ऑफ माई लेक्चर, आई टेक 2 minutes एंड आई विल गिव यू द मोस्ट ब्यूटिफुल ऑफ ऑल प्रोग्राम्स, आप कोई भी लेक्चर जब देखो, एक तो दो चीजें देखो बेटा, नोट्स को डाउनलोड करो अभी के अभी, राइट, जैसे मान लीजिए आपके पास ये है, आपने ये वाला लेक्चर देखा, राइट, मेंटी मैराथन का लेक्चर आपने देखा, और मेंटी मैराथन का जवाब देखिए कैसे जवाब कहां पहुंच गया, जब आपने मेंटी मैराथन का लेक्चर देखा, आप इसको रोक लीजिए 2 सेकंड के लिए, राइट, तो आपने अगर मेंटी मैराथन का लेक्चर, कोई भी लेक्चर देखा, आप जो भी लेक्चर देखते हो, आप उसके नीचे सबसे पहले आकर यहां पर अपने नोट्स पीडीएफ डेटा शीट ले लो, इसको मैंने 2 हिस्सों में डिवाइड कर दिया, बोर्ड्स की अलग है और ये नीट की अलग है, ये देखिए आपके पूरी प्लेलिस्ट यहां पर अवेलेबल है, आपको दिखाई दे रही है, ये इंटायर क्लास 11th और 12th की, आप इन चैप्टर्स पे क्लिक करेंगे तो बोर्ड की और दूसरी पीडीएफ अलग है, इसका प्रिंटआउट लेना है तो प्रिंटआउट ले लो, अपने लैपटॉप में फोन में फोल्डर बना लो, डाउनलोड करो और पढ़ना शुरू करो, दिस इज अ वेरी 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 गुड डेटा शीट, राइट, ये देखिए सारे टॉपिक्स, जो टॉपिक आपको पढ़ना है उस टॉपिक के पीडीएफ पे क्लिक कीजिए और आपको सारा पीडीएफ यहां पर मिल जाएगा, और क्या चाहिए यार, लिविंग वर्ल्ड चल रहा है, लिविंग वर्ल्ड का टेस्ट आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, ये देखो पढ़ो यार, पढ़ाई करो, कोई भी टॉपिक ले लो यार, पढ़ना शुरू करो भाई, ये देखो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़नी है, मैम ने पूरे नोट्स बना के रख लिए, आपको कोई भी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का पीडीएफ चाहिए, आप जाओ पीडीएफ डेटा शीट पे वापस, और उस पे
पीडीएफ डेटा शीट कहाँ है हमारी, तो इसी पे क्लिक करके ले लेते हैं पीडीएफ डेटा शीट, यही पे होगी हमारी। शो मोर पे जाओ, हर एक टॉपिक के नीचे जाओ आप, और यहां पर आपको इस लेक्चर पे क्लिक करो। अभी मैं आपको पीडीएफ डेटा शीट दिखाती हूँ, इसको स्टॉप कीजिए और जाइए यहां पर शो मोर पे क्लिक कीजिए। और मोनेरा का पीडीएफ चाहिए कोई भी आपको, यहां पर आ जाओ। ये देखो जो टॉपिक आपको लेना है बेटा, ये देखो मैंने कितने डिटेल, और सारे हर टाइम पे आपको स्लाइड्स अलग मिलेंगी। ये देखो ये देखो ये देखो, पिछली बार की स्लाइड्स अलग है यार। पढ़ो, पढ़ने से किसने रोका है, सारा दिन स्ट्रेस लेते रहते हो, ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, इसको डाउनलोड करो, मेंटी में भी आ रहे हैं। ये देखो कल जो, और बेटा हर बार की स्लाइड अलग है, कल जो कराया था स्लाइड अलग है, आज जो कराया स्लाइड अलग है, राइट यार। सलोनी गेट डाउनलोड दिस। एंड जब आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री में प्रॉब्लम हो रही है ना यार, उसको तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा। अगर आप 11th में हो ना, आप चले जाओ सिर्फ vdnt.in/ytpro। गाइज अब जो हमने प्रोग्राम बनाया ना, दो बातें बहुत ध्यान से सुनना, फुल 11th आपको क्रैश कोर्स के फॉर्म में करवा देंगे, फुल 11th आपकी रिवाइज हो जाएगी, पूरी 11th का आपको रिविजन करवाया जाएगा क्रैश कोर्स के फॉर्म पे, और आपको क्विक स्टार्ट मिलेगा क्लास 12th का। तो आपको जो लग रहा है कि इस साल आपने मिस्टेक्स की है, वो आप अगले साल ना करो, 11th रिवाइज करो और जल्दी से 12th को शुरू करो, राइट। मेक श्योर यू आर ऑल्सो ज्वाइनिंग हंड्रेड ऑफ अदर स्टूडेंट्स, बिकॉज इट्स अ टिकिंग टाइम बॉम्ब दैट यू आर ऑन, यू गॉट टू स्टडी। यहां पर नीट यूजी को क्लिक कीजिए, इसको ध्यान से देखिए, पूरा सिलेबस, हंड्रेड्स ऑफ क्रैश कोर्सेज जितने शुरू होंगे, यू हैव द एबिलिटी टू ज्वाइन देम। आपने एक बार प्रो मेंबरशिप ले ली, इट्स लाइक सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, जहां मर्जी घूमिए, नोबडी कैन स्टॉप यू, राइट। एक वीजा नहीं है, ये सिटीजनशिप है वेदांतु की। डाउट्स को क्लियर करवाइए इन क्लास 24/7, आफ्टर क्लास 24/7, टेस्ट सीरीज, वीकली टेस्ट, लाइव चैप्टर वाइज परफॉर्मेंस, और यहाँ आपके टीचर्स भी हैं, देख लो आप इनमें से किसी के भी बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं, देख लीजिए, राइट। जो भी आपके टीचर्स हैं, आप इनमें से किसी के भी बैचेस जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, प्रोसीड टू पे में आपको एक कोड याद रखना है प्रो के लिए, बहुत सिंपल कोड है, इट इज रेफर टू एज वीडी प्रो, राइट। यहां पे डाल देते हैं वीडी प्रो, तो वीडी प्रो को कर दीजिए अप्लाई, एंड वंस यू अप्लाई दिस कोड, कर दो अप्लाई, ओके ओके, चलिए ये तो आप जान ही गए होंगे, तो आप इस कोड को अप्लाई कर दीजिए, और अप्लाई करने के बाद आपको ये देखो, अप्लाई किया हुआ, यू ऑटोमेटिकली गेट अ ऑफर, राइट। ये दिख रहा है ना आपको, दिखाने की जरूरत तो है नहीं, राइट एवरीबॉडी। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे, इस चैप्टर को दो मिनट में करते हैं खत्म, दो स्लाइड्स बची हैं, देन वी क्विकली क्विकली मूव ऑन टू मेंटी। मेंटी विल स्टार्ट इन द नेक्स्ट 41 होना ना, 46 तक मेंटी शुरू कर देंगे, ओके। नोटबुक में लिखिए बच्चों, नोट्स बनाइए, जहां अटक रहे हो नोट्स को डाउनलोड कीजिए, फिजिक्स केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग कीजिए। आ जाइए किंगडम प्लांटिंग पे, किंगडम प्लांटिंग कब है डिटेल यहां भी लिखा है, चैप्टर 3 है ये देखो। सो दिस इज गोइंग टू स्टार्ट नेक्स्ट, ठीक है, कल टेस्ट है, वी आर गोइंग टू स्टार्ट दिस नेक्स्ट, क्या कहते हो, वी आर गोइंग टू स्टार्ट, कल टेस्ट है उसके बाद वी आर गोइंग टू स्टार्ट दिस नेक्स्ट। किंगडम प्लांटिंग इंक्लूड्स ऑल यूकैरियोटिक क्लोरोफिल कंटेनिंग ऑर्गेनिजम्स, जिनको हम प्लांट्स कहते हैं, हेटरोट्रोफिक होते हैं, जैसे इंसेक्टिवोरस प्लांट्स और पैल्सेट्स। इंसेक्टिवोरस प्लांट्स नाइट्रोजन के लिए हेटरोट्रोफिक होते हैं, वो नाइट्रोजन डेफिशिएंट होते हैं। ब्लैडर वॉर्ट्स, वीनस फ्लाई ट्रैप इंसेक्टिवोरस प्लांट्स हैं। कुस्कुटा, अमरवेल जिसे कहते हैं, वो एक स्टेम पैरासाइट है, इसके पास पिगमेंट नहीं होता। द प्लांट सेल्स हैव अ यूकैरियोटिक स्ट्रक्चर, इनके पास एक बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट क्लोरोप्लास्ट होता है, जिसकी वजह से ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, एंड सेल वॉल जिसमें सेलुलोस होता है। प्लांट्स में होती हैं एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। लाइफ साइकिल ऑफ प्लांट्स इस साल से बोर्ड एग्जाम ने हटा दिया है, बट इसके दो डिस्टिंक्ट फेज होते हैं। एक फेज को कहते हैं डिप्लॉइड स्पोरोफाइटिक, जो कि बहुत ज्यादा कॉमन फेज है, बहुत ज्यादा डोमिनेंट फेज है, और दूसरा फेज होगा आपका हैप्लॉइड गैमेटोफाइटिक फेज। कौन सा फेज होगा आपका, हैप्लॉइड गैमेटोफाइटिक फेज। The phenomenon is called alternation of generation, जब एक फेज दूसरे फेज में ओवरलैप करता है।
करेक्ट, कोई डाउट तो नहीं है? प्रो मेंबरशिप आपका मतलब यार इट्स लाइक योर ब्रह्मास्त्र, डोंट फॉरगेट इट, कोड याद रखिएगा बस, वीडी प्रो। इंसेक्टिवोरस प्लांट्स के नाम बताइए अगर आ गया, वीनस फ्लाई ट्रैप, यस एवरीबॉडी, कार्निवोरस इंसेक्टिवोरस प्लांट्स, एसिडिक बॉग्स मार्शी एरियाज में होते हैं, सनड्यूज, निपेंथिस, वीनस फ्लाई ट्रैप, वाओ दीक्षा, आई विल सी यू इन द रेगुलर क्लासेस, ये सारे आपके इंसेक्टिवोरस प्लांट्स हैं। अब आप आ जाइए किंगडम एनिमेलिया पे। किंगडम एनिमेलिया बेसिकली आपका चैप्टर नंबर 4 है। ये दोनों ही किंगडम्स मैं आपको डिटेल में करवा दूंगी। ये होलोजोइक न्यूट्रिशन रखते हैं। व्हाट इज होलोजोइक न्यूट्रिशन? कौन कंप्लीट फूड इनका करते हैं। कल मैंने बताया था, कल मैंने आपको जय किशन याद है ना बताया था, इनके पास सेल वॉल नहीं होगी, ये डाइजेस्ट करेंगे पूरा फूड, स्टोर्ड फूड। प्लांट्स में होता है स्टार्च, यहां पे होगा ग्लाइकोजन और फैट। इनके पास बहुत स्ट्रॉन्ग न्यूरोमोटर और सेंसरी स्ट्रक्चर होता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट वायरस, वायरियो आर लाइक 2 मिनट्स एंड वी आर स्टार्टिंग विद मेंटी। In the five kingdom classification of Whittaker, there is no mention of acellular organisms, which are not cells, like viruses, viroids, and lichens. They are briefly introduced here. हम सबको flu के बारे में पता है, at least इस 2020 से आगे तो किसी को common cold और flu के बारे में ऐसा कोई नहीं होगा जिसको नहीं पता होगा। सबने COVID-19 virus के बारे में सुना ही है। Viruses are non-cellular organisms that are characterized by having an inert crystalline structure. A crystalline structure hota hai outside the organism, they are non-living. Inside the body, they become living. इसीलिए ऐसे structures का five kingdom classification में कुछ भी बताया नहीं हुआ। ये bacteriophage है, bacteria eating virus. ये tobacco में disease cause करता है, इसे कहते हैं tobacco mosaic virus. Now, the name virus, जिसका मतलब ही venom या poisonous fluid है, ये नाम दिया था Pasteur ने, D.J. Iwanowski, इन्होंने certain microbes as causative organisms of the mosaic disease of tobacco में कहा कि tobacco की जो disease है वो virus से ही होती है। Bejarnik ने क्या किया, इसने इन्फेक्टेड प्लांट से निकालकर दूसरे प्लांट्स पे डाल दिया और देखा कि यार जो लिक्विड इन्फेक्टेड प्लांट से निकाला और दूसरे प्लांट में डाला उससे भी डिजीज कॉज हो रही है, तो नाम दे दिया इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड, कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। स्टैनली ने बताया कि वायरस को हम क्रिस्टलाइज कर सकते हैं और क्रिस्टल्स में प्रोटीन्स होते हैं, ये बॉडी के बाहर इनर्ट होते हैं और बॉडी के अंदर जाकर ढिशुम ढिशुम शुरू कर देते हैं, राइट? वायरस के पास जेनेटिक मटेरियल भी होता है जो आरएनए और डीएनए हो सकता है, कभी भी बोथ नहीं होगा। जो प्लांट्स को अफेक्ट करते हैं उनके पास सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है, जो एनिमल्स को अफेक्ट करते हैं वो सिंगल और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए या डबल स्ट्रैंडेड डीएनए हो सकता है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, जो बैक्टीरियोफेजेस होते हैं, जो बैक्टीरिया को अफेक्ट करते हैं, उनके पास डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, एवरी लाइन इज इंपॉर्टेंट। प्रोटीन कोट को हम कहते हैं कैप्सिड, वो बना होता है यूनिट्स का जिनका नाम होता है कैप्सुलियर। तो ये बाहर का जो प्रोटीन कोट है इसको कहेंगे कैप्सिड और इसकी यूनिट्स का नाम होता है कैप्सोमियर और अंदर होता है न्यूक्लिक एसिड। ह्यूमंस में ये डिजीज कॉज करता है मम्प्स, स्मॉल पॉक्स, हर्पीज, इंफ्लुएंजा, एड्स। प्लांट्स में ये डिजीज करता है लीफ रोलिंग, कर्लिंग, येलोइंग, वेन टियरिंग। वेन्स मतलब जो वेन्स होती है ना आपको पता है प्लांट के जाइलम फ्लोएम वाली वेन्स, स्टंटेड ग्रोथ। बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, प्लीज अंडरलाइन कर लो। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, 1971 में चियोडिनर ने डिस्कवर किया एक नया इंफेक्शियस एजेंट जो स्मॉलर देन वायरस था और पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज कॉज करता था। It was found to be free RNA, protein coat के बिना, सिर्फ और सिर्फ RNA। बड़ा important है, last 1 minute।
सचिन बीच में मेंटी करा दो, यस छोड़ छाड़ के मैं थियोरी पढ़ाना मेंटी कर लेते हैं, है ना? यस क्या कहते हो बताओ, मतलब हद है यार, एक बार थियोरी तो खत्म हो जाए, मेंटी आ जाएगा कुछ भी, मेंटी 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 नारे देने से मेंटी बैठा थोड़ा ना पीछे आ जाएगा, मतलब कुछ भी। हाँ इनके पास प्रोटीन कोट नहीं होता, इट लैक्स द प्रोटीन कोट, इसलिए इनका नाम है वायरोइड, राइट? लो मॉलिक्यूलर वेट का सिर्फ आरएनए, अगर सिर्फ प्रोटीन होगा तो उसको कहेंगे प्रियॉन्स। लाइकन्स एक सिंबायोटिक एसोसिएशन है बिटवीन एल्गी एंड फंगस, जो इसका प्लांट कंपोनेंट होता है उसको फाइकोबायोंट कहते हैं, जो एल्गल कंपोनेंट होता है उसको माइकोबायोंट कहते हैं। एल्गी दूर दूर से मिनरल्स और न्यूट्रिशंस कौन लेकर आता है, फंगस। एल्गी फिर उस फंगस उस मिनरल न्यूट्रिशन से क्या करेगी, फूड बनाएगी, क्योंकि फंगस क्या लेकर आ रहा है, फंगस प्रोवाइड शेल्टर, और फंगस जो है वो मिनरल न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके लेकर आ रहा है, और ये दोनों ऑर्गेनिजम्स एक साथ रहते हैं और ग्रो करते हैं। सिंपल। अब आने वाला है मेंटी। वायरस में और नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स में क्या सिमिलैरिटीज हैं, दोनों ही इनर्ट हैं, दोनों ही रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, वायरस बॉडी के बाहर रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता, दोनों में कोई सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं है और ग्रो एंड डिवाइड नहीं कर सकते। फाइकोबायोंट और माइकोबायोंट क्या है, फाइकोलॉजी इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स, माइकोलॉजी इज द स्टडी ऑफ फंगस, तो लाइकन में फंगस को कहते हैं माइकोबायोंट और प्लांट्स को कहते हैं माइकोबायोंट, एंड दैट ब्रिंग्स अस टू द मेंटी व्हिच विल मेक माय सेंटी किड्स very happy. लीजिए 7542009 और ये रही आपकी मेंटी। डन। लीजिए बताओ बच्चों, जल्दी आ जाओ 7542009। We start in 5, joined 4, hi Abhijit, चलिए चलिए चलिए, मेघा सेन मेरे बच्चों join कर लिया सबने, quick quick quick, t-shirts, Santa Claus gifts, देखते हैं, चलो, pick the incorrect statement. Incorrect statement. पढ़ा जा रहा है। Neurospora is used in the study of biochemical genetics. Penicillium is multicellular, produces antibiotics. Yeast is unicellular, used in fermentation, models and trophs are poisonous. Woohoo! That's a quick reading that we did. They are edible. We did it in today's class, guys. Don't make this blunder. Question number 2. Only 7 questions. Very bad.
The pathogen microsporum, responsible for ringworm disease in humans, belongs to the same kingdom as that of the scarabus, roundworm, rhizopus, Wuchereria bancrofti, Tinea solium. It's a misnomer again. We're doing a shlok. We will do a subjective biology very soon. La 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 la. Yes, I will do that. SpaceX aap kis naam se hain? Telegram pe mere bachche. Manasi, Vaishnavi, Soumya, it's an easy one. Menti, you naughty menti. Wuchereria bancrofti is a filarial worm, it's wrong. Ascaris lumbricoides is a roundworm. Microsporum is a fungus. Roundworm is, or ringworm is a misnomer. Galat hai, it is a fungus, worm nahi hai. So Wuchereria bancrofti mein nahi aayega, Tinea solium mein nahi aayega, it will come in rhizopus. Such a simple question, it will come in rhizopus. Right? Nahi. Ascaris lumbricoides mein kaise aa jayega? It is not a roundworm. Ringworm is a misnomer. Just like blue-green algae is a misnomer. It's not an algae, it's a bacteria. So this is a misnomer and I think you've done well. 141 of you, rhizopus is a mold. I will do that, Yash. I will reply back to all your Telegram messages today evening. Question number 3. What are your names on Telegram? You tell me, guys. Let's do this. That's nice. They possess a purely cellulosic wall. They have chitin. Koi baar baar poochha tha, what is chitin? What is chitin? Well done. Next question. Genes of tobacco mosaic virus are double-stranded RNA, single-stranded RNA, double-stranded DNA proteinaceous. Okay, okay, Yash. Okay, Janvi. Genes of tobacco mosaic virus are. Genes of tobacco mosaic virus are single stranded RNA. I told you about plant viruses, right? Everybody, chaliye agle sawal pe. Guys, on Telegram pe ye mat puchhe, ma'am, aapka address de dijiye, ma'am, aapka phone number de dijiye. Aapko pata nahi hai mere address aur phone number ke piche to kitne deshon ki police padi hui hai. Yes, what is that Don ka dialogue? Anyways, na to main aapko address de rahi hu, na main phone number de rahi hu. Aapke chakkar mein mera sadak mein jaakar wo pizza, burger aur wo pani puri khana band ho gaya kyunki mujhe itna lagta hai ab yahan se koi bachcha to nahi dekh raha. पानी पूरी मुंह में डाली ऐसे पानी मैम और द मैम बोलने लायक यस ऐसे मतलब हाँ मैं ही वानी मैम हूँ. मैं थोड़े दिन पहले गई थी बाहर एंड आई वांटेड टू बाय, मैं गोपाल स्वीट्स करके यहाँ बड़ा फेमस है, मैं वहां गई थी पानी पूरी खा रही थी, पीछे से मेरे को एक बच्चा देख रहा है, मुझे वैसे ही मुझे लगा ये तो कुछ भाई कुछ गड़बड़ होने वाली है, तो मैं सोचू मैं पानी पूरी खाऊं या ना खाऊं, मैं उतने कंफ्यूजन में मैम इनका हाँ जी बेटा मैम आपके साथ एक फोटो खींचने आया था आ जाओ बेटा, मैं कहीं पानीपुरी रख दे साइड में, पता चला पानीपुरी वाली फोटो आ जाएगी. यस सो इट्स लाइक अभी तो मतलब कमाल हो गया है. बर उस दिन थोड़े दिन पहले मैं बाजार में गई थी, हाँ एक बहुत अच्छा छोटा सा दुकान है पर वहाँ सैंडविचेस बहुत अच्छे मिलते हैं, लाइक बहुत ही अच्छे सैंडविच बनाते हैं, एकदम छोटी सा ठेला टाइप का दुकान है बट रियली नाइस. हाँ लाइक सैंडविच खाते खाते मैं ऐसे देख रही हूँ, अब मुझे कल परस होते मेरे को लगता है ऐसे छुप के जाना पड़ेगा, कोई देख तो नहीं रहा है वानी मैम ठेले से सैंडविच खा रही है. यस एवरीबॉडी चलिए अगले सवाल पे. टीओ डीनो ने क्या डिस्कवर किया बताओ.
अभी तो बताया था फ्री इंफेक्शियस आरएनए, राइट। अच्छा एक चीज और बताना बड़ा जरूरी है, मैं सोच रहा शाम की 9 o'clock मैं बता रही हूँ आपको, सच बता रही हूँ, वी बायोटॉनिक पे लैग होना इज इक्वल टू कहीं पे रेडियो एक्टिव एक्सप्लोजन होना। मतलब त्राही त्राही मच जाती है यार, लैग ही हुआ है, कोई मीटियोराइट आके थोड़ी ना अर्थ पे टकरा गया है। लैग हो जाए तो मतलब ऐसा हो रहा है जैसे पता नहीं हेलीज कॉमेट आके टकरा गया हो। 72 या 73 years में एक बार हेलीज कॉमेट आता है, हर साल दिख गया हो बच्चों को, बस पूरा ऐसे मीटोराइट की बौछार हो गई हो, एक्सटिंक्शन ह्यूमन रेस की एक्सटिंक्शन डिक्लेयर हो चुकी हो, ऐसे अलग ही त्राही त्राही मचा देते हैं बच्चे। लैग लैग लैग, वो काला गोला पता नहीं कहां से आ जाता है, उसको देखकर तो मेरे को लगता है मतलब मेरे हार्ट बीट 5, 10, 15 हार्ट ICBN किसके लिए स्टैंड करता है चलो बता दो। अलग ही लेवल है यार, मतलब गजब, काला गोला से डर लग गया मुझे। मेरे से कोई अभी मेरे से कोई बुक भरवाए ना, व्हाट आर यू स्केयर्ड ऑफ, काला गोला, आपको क्या देख के डर लगता है, काला गोला, आपको रात को किस चीज के सपने का डर लगता है, काला गोला, इंटरनेशनल कोड ऑफ बोटानिकल नोमेनक्लेचर, यस। आपको भूत से डर लगता है, नहीं। आपको आत्माओं से डर लगता है, नहीं। किससे डर लगता है, काला गोला। सूडो माइसीलियम, फॉल्स माइसीलियम इज अ कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ मशरूम, म्यूकॉर्ड, ब्रेड मोल्ड, ईस्ट। वी मूव ऑन टू द एमसीक्यूज आफ्टर दिस। बफरिंग से डर लगता है। Shravani, I'm thinking I will take today's 9 p.m. class tomorrow because I've really been sitting in front of the screen for a very long period of time, since 2 or 3 days, and my eyes have given up. Pseudo false mycelium, yeast budding करता है, pseudo mycelium, false mycelium, लगता है कि mycelium बन रहा है पर नहीं बनता है। धन्या जी, हम धन्य हो गए आपका, नंबर 1 देखिए, नामिका रक्षित, देवू, पायल, हिना, सिमरन, कुणाल, सुमन्ना एंड राज, लवली माई किड्स, धन्या, वेरी वेरी वेल डन। तो मैं सोच रहा हूँ 9 बजे की क्लास से थोड़ा सा ब्रेक ले लूँ, बिकॉज माई आईज नीड रेस्ट, आई हैव बीन सिटिंग इन फ्रंट ऑफ द स्क्रीन लाइक फॉर एवर एंड एवर एंड एवर। तो मैं आपको मिलूंगी टुमारो मॉर्निंग 10 AM विद द स्पेशल नोट्स दैट वी आर डूइंग। आई टेक अ लिटिल ब्रेक टुडे बिकॉज माई आईज रियली आर डिमांडिंग फॉर अ ब्रेक। यस, सो टेक केयर, बाय, सी यू टुमारो विद दैट स्पेशल लिंकेज हैंडमेड नोट्स। Bye, take care, see you, and Dhanya, you send your address, we will get the t-shirt courier to you. Bye kids, don't forget to like, share, subscribe, bye.